मार दो मुझे एडम सर। शमशीर, तो मुझे पहले बता देता तो मैं तेरी दूसरी टांग काट देता। तो फिर क्या लैंड पे चलता है ये? बड़ा बदतमीज लड़का। क्यों, तेरी क्या गांड मार ली थी मैंने? गुड बाय। रुको, मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ, पक्का? पर मेरी एक शर्त है। क्या? तुम इसे नहीं मारोगे। बहुत दर्द हो रही है।